بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم فقال النبي صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگوں اور دوستو میرے ایمانی و اسلامی بھائیوں عزیز بچوں پردہ میں بیٹھی میری ماں اور بہنوں آج کی یہ مجلس عقد نکاح کے مناسبت سے سجائی گئی ہے رچائی گئی ہے بسائی گئی ہے کل عقد نکاح ہونا ہے اسی کی مناسبت سے خوشی کے اظہار کرنے کے لیے یہ مجلس سجائی گئی ہے میں نے خطبے کے اندر جو آیت پڑھی ہے یہ آیت آپ لوگ ہر نکاح کے موقع پر سنتے ہیں چاہے وہ کسی غریب کے بچے یا بچی کا نکاح ہو چاہے وہ کسی امیر کے بچے یا بچی کا نکاح ہو چاہے وہ کسی کسان کے بچے یا بچی کا نکاح ہو چاہے وہ عام آدمی کا ہو چاہے وہ خاص آدمی کا ہو معاشرے کے ہر فرد کے نکاح میں جس کا بھی نکاح ہوتا ہے اس کے نکاح میں آپ جو ہے خطبے کے اندر یہ آیت سنتے ہیں اور قاضی نکاح جو ہے اس آیت کو تلاوت کرتے ہیں اس آیت میں آخر کیا ایسی بات ہے کون سی ایسی بات ہے کہ ہر ایک نکاح کے موقع پر یہی آیت تلاوت کی جاتی ہے اگر برکت حاصل کرنا مقصود ہوتا تو قرآن کی اور بھی بہت ساری آیات ہیں جن کو تلاوت کر کے برکت حاصل کر لی جاتی لیکن آخر کون کیا بات ہے کون سی ایسی بات ہے اس آیت کے اندر اللہ نے کیا کہا ہے مسلمانوں سے ایمان والوں سے کیا کہا ہے کہ خاص طور پر نکاح کے موقع سے اس آیت کو تلاوت کرنے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تلقین فرمائی اور اس کا حکم فرمایا چنانچہ خطبہ نکاح میں ان آیات کا تلاوت کرنا سنت ہے اور تمام نکاحوں میں یہ آیات تلاوت کی جاتی ہے
इन तीनों आयात में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो ईमान वालों से खिताब किया है मजमूई तौर पर मिन जुमला तौर पर वो यही कहा गया है कि ईमान वालों अल्लाह से डरो, यानी खास तौर पर निकाह के मौके पर अल्लाह से डरने का हुक्म दिया गया। वैसे तो ईमान वाले को हर हालत में हर हाल में अल्लाह से डरते रहना चाहिए, दिल में अल्लाह का खौफ होना चाहिए, लेकिन निकाह के मौके पर चूंकि एक नई जिंदगी का आगाज होता है, एक नए रिश्ते का आगाज होता है, दो खानदान आपस में मुंसलिक होते हैं, दो खानदान आपस में मिलते हैं, दो गांव वाले आपस में मिलते हैं, दो रिश्तेदार आपस में मिलते हैं, इसीलिए अल्लाह ताला ने खास तौर पर निकाह के मौके पर अल्लाह से डरने का खौफ खुदा का हुक्म फरमाया कि ईमान वालों अल्लाह से डरो। अगर अल्लाह का डर और अल्लाह का खौफ दिल में नहीं होगा तो फिर इंसान अपनी मर्जी की जिंदगी गुजारेगा और मियां बीवी के जो हुकूक हैं उसकी अदायगी में कोताही करेगा, तल्फी करेगा। इसीलिए अल्लाह ताला ने खास तौर से निकाह के मौके से फरमाया ईमान वालों से कि ईमान वालों अल्लाह से डरो, और जब अल्लाह का डर अल्लाह का खौफ दिल में होगा तो मियां बीवी एक दूसरे के हुकूक को अदा करेंगे और फिर उनके बाद जो उनकी जिंदगी गुजरेगी वो पुरसुकून जिंदगी गुजरेगी, एक अच्छी जिंदगी गुजरेगी। और अगर मियां बीवी के दिल में अल्लाह का खौफ नहीं होगा तो फिर जो है जिंदगी अजीर्ण बन जाएगी, जिंदगी गुजारना मुश्किल हो जाएगा और एक दूसरे के हुकूक की अदायगी में कोताही होने लगेगी, और जब एक दूसरे के हुकूक की अदायगी में कोताही होने लगेगी तब जो है वो मामला आखिर जो है निकाह के खत्म होने तक, रिश्ता के टूटने तक पहुंच जाता है और आखिर वो रिश्ता खत्म हो जाता है, तलाक हो जाती है। उसकी वजह यही होती है कि एक दूसरे के दिल में मियां बीवी के दिल में अल्लाह का खौफ नहीं होता, अल्लाह का डर नहीं होता, एक दूसरे के हुकूक को अदा करने की तरफ तवज्जो नहीं होती, इसीलिए जो है रिश्ता जो है टिक नहीं पाता, उसमें पायदारी नहीं हो पाती, उसमें मजबूती नहीं रहती और रिश्ता बिलाखिर जो है तलाक की नौबत तक पहुंच जाता है। इसलिए आज की इस मजलिस में जो जितने भी लोग बैठे हुए हैं और जिस मुनासिबत से ये मजलिस सजाई गई है, खुसूसन उनको भी और आम लोगों को भी जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है उन तमाम लोगों से मैं ये दरख्वास्त करता हूँ कि जब भी आप अपने बच्चे या बच्ची का निकाह करें तो खुसूसन जो है ख़ास तौर पर उसको तलकीन करें खौफ़े खुदा की। जब मियाँ बीवी के दिल में अल्लाह का डर होगा, अल्लाह का खौफ होगा तो दोनों की ज़िंदगी जो है एक अच्छी ज़िंदगी और सुकून ज़िंदगी गुजरेगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह को आसान करके बतलाया है, अमलन भी कौलन भी करके भी दिखाया कि निकाह कितना आसान है। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में 11 शादियां की और जो सबसे पहली शादी की आप जानते हैं कि वो हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से की। ये वो औरत है जो जिनको पहले दो मरतबा जो है तलाक मिल चुकी थी, जिनका जो है जिनके जो है दो मरतबा निकाह ख़त्म हो चुके थे, उनके रिश्ते उनके जो शौहर थे वो इंतकाल कर चुके थे, वो एक बेवा औरत थी। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पहला निकाह किया तो एक बेवा औरत से किया और अल्लाह के रसूल ने फरमाया बताया और अमलन दिखाया कि ईमान वालों ये निकाह जो है एक बहुत ही आसान अमल है, ये मुश्किल अमल नहीं है, निकाह बहुत ही आसान अमल है। चुनांचे तमाम अंबिया कराम ने निकाह किया, ये अंबिया की सुन्नत है और अंबिया के बाद सहाबा कराम ने भी निकाह को आसान करके दिखाया और बतलाया। मुख्तलिफ सहाबियों के वाकयात आप किताबों में सुनते हैं और पढ़ते हैं कि सहाबी ने कितना आसानी के साथ कितनी सादगी के साथ निकाह किया। चुनांचे हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हु का वाकया बहुत मशहूर है,
आप मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ रहे थे, नमाज से फारिग होने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अब्दुर्रहमान बिन आओ, तुम्हारे कपड़े जर्द हैं, पीले हैं, क्या बात है? तो अब्दुर्रहमान बिन आओ ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कल मैंने शादी की है। मेरे मोहतरम, अल्लाह के हुजूर वहां पे मौजूद हैं और अल्लाह के हुजूर के मौजूदगी में अल्लाह के हुजूर के रहते हुए उन्होंने अपना निकाह किया और हुजूर को नहीं बुलाया, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर कोई ना गवारी का इजहार नहीं किया, कोई रंज व गम का इजहार नहीं किया। ये नहीं कहा कि तुमने निकाह कर लिया बिल्कुल चुपके चुपके और हमें बुलाया तक नहीं। आज हमारा हाल ये है कि हम निकाह के मौके पर अगर कोई साहब शादी के साथ निकाह करना चाहे और किसी रिश्तेदार को नहीं बुलाते हैं या रिश्तेदार नहीं आ पाते हैं तो जो है वो नागवारी का इजहार करते हैं, रंज व गम का इजहार करते हैं और उसको दिल में जो है बैठा लेते हैं और ये ठान लेते हैं कि आज इन्होंने अपने घर में शादी थी तो उनको हमको नहीं बुलाया, कल जब हमारे घर में किसी तरह का कोई प्रोग्राम होगा तो हम भी फराह को नहीं बुलाएंगे। मेरे मोहतरम, ये नागवारी और ये रंज व गम जो है ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ है। आज हमारा हाल ये है कि हम शादी के मौके से सबको खुश करने और सबको राजी करने की कोशिश करते हैं, सबको राजी करने की कोशिश करते हैं। निकाह से पहले, शादी ब्याह से पहले अगर किसी रिश्तेदार से किसी तरह की कोई लड़ाई झगड़ा या किसी तरह कोई नाइत्तेफाकी होती है, बातचीत बंद होती है, मुलाकात बंद होती है, सलाम कलाम नहीं होता है, तो हम इस निकाह के मौके पर और शादी ब्याह के मौके पर ऐसे रिश्तेदारों को भी मनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को छोड़ देते हैं, सबको अपने घर में बुलाते हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को नहीं बुलाते, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को नहीं अपनाते, उनकी सुन्नत को छोड़ देते हैं। मेरे मोहतरम, होना ये चाहिए कि निकाह जो है, शादी ब्याह जो है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुआफिक हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुआफिक शादी करने में अगर हमारा कोई रिश्तेदार नाराज होता है, हमारे कोई करीबी नाराज होते हैं, रंज व गम का इजहार करते हैं, तो ऐसे मौके पर हमें अल्लाह के रसूल की सुन्नत को अपनाना चाहिए, उसको जो है गालिब करना चाहिए, उसको आगे रखना चाहिए, उसको तरजीह देना चाहिए। अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुआफिक, शरीयत के मुआफिक शादी करने में हमारे को रिश्तेदार हमसे नाराज़ हो जाते हैं या रंज व गम का इजहार करते हैं तो ऐसे मौके पर हमें शरीयत को आगे रखना चाहिए, हुजूर की सुन्नत को आगे रखना चाहिए। आप रिश्तेदार को बाद में मना लेंगे, आप उनको राजी कर सकते हैं, उनको खुश कर सकते हैं, लेकिन जो सुन्नत छूट जाएगी आप उस सुन्नत को बाद में आकर नहीं कर सकते। इसलिए मेरे मोहतरम, जब भी हम निकाह करें, शादी ब्याह करें, तो हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक, उनकी सुन्नत के मुताबिक हम अपने शादी ब्याह का अमल करें। आज बारात के नाम पर, जहेज के नाम पर, लेन देन के नाम पर और तरह तरह की रस्मात और बिदात जो है हमने अपने शादियों में दाखिल कर लिया है, क्या हमारी शरीयत में इसकी इजाजत है? कहीं से इसका सबूत मिलता है? तमाम अंबिया कराम ने शादी की, हुजूर अलैहिस्सलाम ने 11 शादियां की, हुजूर ने अपने 4 बच्चियों की शादी की, कहा क्या कहीं से इसका सबूत मिलता है कि हुजूर ने बाराती ले लिया हो या जहेज दिया हो अपने बच्चियों को? आमतौर पर कुछ लोग जो है हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की जो शादी हुई और उसमें जो कुछ जरूरियात जिंदगी, जरूरत के जो सामान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिलवाए, आमतौर पर लोग दलील में पेश करते हैं कि हुजूर ने अपनी बेटी को जहेज में दिया। मेरे मोहतरम, कान खोल कर सुन लीजिए, गौर से सुनिए, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
अपनी बच्ची हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह करना चाहा हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से, तो पहले उनसे पूछा कि अली क्या तुम्हारे पास कुछ है? हजरत अली ने फरमाया कि मेरे पास एक जिरह है, एक तलवार है और एक घोड़ा है, इसके अलावा मेरे पास और कोई सामान और कोई दौलत नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिरह को बिछवाया और उसकी जो कीमत हुई उस पैसे से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जरूरत के सामान खरीदवाए। तो पैसा किन का था? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का पैसा था, सामान उन्हीं का था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पैसे से जहेज का सामान या ज़रूरत का सामान अपनी बच्ची को नहीं दिया, बल्कि खुद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पैसे से अपनी बच्ची का ज़रूरत का सामान जो खरीदवाया। इसीलिए दलील में इसको पेश करना कतअन दुरुस्त नहीं है। मेरे मोहतरम, बारात का ये जो बारात की जो ताल्लुक, बारात का जो की जो सोच है हमारे माशरे में, हमारे समाज में, हमारे शरीयत में, इसका कहीं से कोई सबूत नहीं मिलता। और लेन देन का, जहेज का भी कहीं से कोई सबूत नहीं मिलता। आज लोग आमतौर पर ये कहते हैं कि हमने मुतालबा नहीं किया है, लड़की वाले खुशी से देते हैं, लड़की वालों ने खुशी से दिया है। क्या लड़की वालों के लिए यही मौका था देने का? लड़की वाला अपने बच्चे के बच्ची को जो है बाद में भी तो खुशी से दे सकता है, लेकिन माहौल ऐसा बना हुआ है माशरे का, समाज ऐसा बना हुआ है कि माहौल के दबाव में आकर, माशरे के दबाव में आकर जो है बच्ची वाले, लड़की वाले जो है अपने बच्ची को जहेज देते हैं और ज़रूरत का सामान देते हैं। वो ये सोचते हैं कि अगर हमने अपनी बच्ची की शादी में ज़रूरत का सामान नहीं दिया तो हो सकता है हमारा दामाद हमसे नाराज़ हो जाए, हो सकता है रिश्ता हमसे हमारा जो है ख़त्म हो जाए, हो सकता है गाँव वाले हमसे नाराज़ हो जाए। तो गाँव वालों के दबाव की वजह से, दामाद की नाराज़गी के खौफ की वजह से, रिश्ता के ख़त्म होने के डर की वजह से जो है लड़की वाले मजबूर हैं, लड़की वाले मजबूर हैं देने पर। और इस मजबूरी का जो है ये लड़के वाले फायदा उठाते हैं और बरसर आम चौक चौराहों पर मिलने वालों से, मिलने जुलने वालों से ये कह देते हैं कि लड़की वाले ने खुशी से दिया है। मेरे मोहतरम, खुशी से किसी ने कोई किसी को नहीं देता। अगर खुशी से देना होगा अपने बच्ची को या अपने बच्चे को तो बाद में भी कोई दे सकता है। इस मौके से देना सिर्फ और सिर्फ जो है मजबूरी की वजह से है, माशरे के दबाव की वजह से है। आपको पता नहीं कि बेचारे लड़की वालों ने कितना इंतजाम करके, किस तरह से जो है एक एक पैसा जमा करके अपनी बच्ची की शादी के लिए जो है ज़रूरत का सामान खरीदा है, उसके लिए ज़रूरत के सामान को मुहैया किया है। आप नहीं जानते कि कितना उसका दिल दुखा है। मेरे मोहतरम, किसी का दिल दुखाना जो है ये बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है। और किसी के दिल दुखाने पर जो आज़ाब आता है, वो कितने बड़े से बड़े वली काहे न हो, अल्लाह के बुजुर्ग काहे न हो, किसी की दुआ और किसी की तावील जो है उसको टाल नहीं सकती है। इसीलिए किसी का दिल दुखाना जो है ये बहुत बड़ा गुनाह है। मेरे मोहतरम, चाहिए हमें कि हम जो है शादी ब्याह को जो है बिल्कुल सादगी के साथ, शरीयत और सुन्नत के मुताबिक अपनी शादी को करें। मैं एक वाकया बताकर अपनी बात खत्म करूंगा। काजी नूह रहमतुल्लाह अलैह, ये दूसरी सदी के एक बहुत बड़े बुजुर्ग, बहुत बड़े अलामा, बहुत बड़े मुफस्सिर और चीफ जस्टिस गुजरे हैं। दूसरी सदी के हम सब के जो इमाम हैं हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, उनसे भी बड़े, उनसे भी पहले के ये बुजुर्ग हैं काजी नूह रहमतुल्लाह अलैह। काजी नूर रहमतुल्लाह अलैह के पास एक सिर्फ बच्ची थी, एक लौती बच्ची थी, शादी की उम्र को पहुंच गई। अब वो फिक्रमंद हो गए कि हम अपनी बच्ची की शादी करेंगे, उनके रिश्ते के लिए जो है फिक्रमंद हो गए और रिश्ते की तलाश में रहते थे। काजी थे, बहुत बड़े काजी थे, चीफ जस्टिस थे, अल्लाह ने इल्म से बहुत नवाजा था। तो वो एक शरीफ और सादा और शरीयत सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाला, जिनके दिल में अल्लाह का डर हो, एक ऐसे लड़के को तलाश रहे थे। चुनांचा एक दिन उनकी मस्जिद के जो मुअज्जिन साहब थे, मुबारक,
उनसे उन्होंने कहा कि मुबारक तुम बड़े हो गए हो, तुम आखिर अपनी शादी क्यों नहीं कर लेते। तो मुबारक ने कहा काजी साहब से कि काजी साहब वाकई हम बड़े हो गए हैं, शादी के लायक हो गए हैं, लेकिन ना तो हमारे पास अपना घर है, ना हमारे पास खाने को कुछ है। मैं फजर की अजान देने के बाद, नमाज पढ़ने के बाद जाकर मजदूरी करता हूँ, जुहर तक मजदूरी करता हूँ, तब जाकर को जो है दो रोटी हम जो है कमा पाते हैं और वो दो रोटी खाकर हम अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं, यही मेरा मामूल है। मेरे पास अपना घर भी नहीं है, मैं किराए के मकान में रहता हूँ। तो इस गरीब आदमी को कौन अपनी बच्ची दे देगा। काजी नूह रहमतुल्लाह अलैह उनकी ज़िंदगी के हालात से वाकिफ थे, जानते थे कि मुबारक जो है बहुत मुत्तकी आदमी है, बहुत परहेजगार आदमी है, बहुत बड़ा नमाजी आदमी है, मुअज्जिन आदमी है। वो समझ गए। काजी नूह ने फरमाया कि अगर कोई तुम्हें अपनी बच्ची देने के लिए तैयार हो जाए, राज़ी हो जाए, तो क्या तुम उससे शादी करोगे? अगर तुम हाँ कहते हो तो बतलाओ। मुबारक ने कहा कि हमें कौन अपनी बच्ची देगा। काजीनू ने कहा कि हम अपनी बच्ची देने के लिए तैयार हैं, हम अपनी बच्ची का रिश्ता तुमसे करने के लिए तैयार हैं, हम अपनी बच्ची का निकाह तुमसे करने के लिए तैयार हैं, क्या तुम राजी हो? अगर तुम शादी कर लेते हो तो हम तुमको घर भी देंगे रहने के लिए, मस्जिद के बगल में हम किराए पर तुमको घर भी दे देंगे और किराया हम खुद अदा करेंगे और खाने पीने के सामान भी जो है हम तुम्हारे लिए मुहैया करेंगे। मुबारक ने हाँ भर दी, चुनांचा निकाह हो गया, फौरन निकाह हो गया। निकाह के बाद काजी नूह ने मस्जिद के बगल में एक रूम किराए पर लिया और वहां जाकर अपनी बच्ची को ठहरा दिया, अपने बच्ची की रुखसती कर दी, वहां जाकर ठहरा दिया। जब रात हुई, शादी की पहली रात, अब जानते हैं कितनी खुशी और मुसरत वाली रात होती है। मुबारक जब अपने कमरे में पहुंचते हैं, काजी नूह की बच्ची को देखते हैं तो उनसे कहते हैं कि वो मुसल्ला रखा हुआ है सामने में, मुसल्ला बिछाओ और इबादत में मशगूल हो जाओ। चुनांचा मुबारक भी और उनकी अहलिया यानी काजी नूह की बच्ची दोनों खड़े हो जाते हैं और पूरी रात नमाज में गुजार देते हैं। फजर का वक्त होता है, मुबारक जो है जाते हैं, फजर की अजान देते हैं, नमाज पढ़ते हैं। फजर की नमाज के बाद मैं अर्ज कर रहा था कि फजर की नमाज के बाद काजी नूह अपने दामाद यानी मुबारक से मिलते हैं और कहते हैं कि मुबारक, मैं तुम्हारे चेहरे पर वो खुशी नहीं देख रहा हूँ जो एक नए शादी शुदा के खुशी पर पहली रात के गुजारने पर जो उनके चेहरे पर जो खुशी होती है, वो खुशी हम तुम्हारे चेहरे पर महसूस नहीं कर रहे। काजी नूह उठकर अपनी बच्ची के पास जाते हैं, पूछते हैं क्या बात है, रात कैसी गुजरी। उनकी बच्ची ने कहा कि मुबारक, जब रात हमारे कमरे में आए तो उन्होंने हमसे मिला नहीं, हमसे करीब तक नहीं हुआ, और कमरे में आते ही उन्होंने कहा कि मुसल्ला रखा हुआ है, मुसल्ला बिछाओ और इबादत में मशगूल हो जाओ। चुनांचे वो भी इबादत में मशगूल हो गए, हम भी मशगूल हो गए। काजी नूह ने मुबारक से पूछा, आखिर क्या बात है, तुमने अपनी बीवी से गुर्बत क्यों नहीं इख्तियार की। मुबारक ने कहा कि मैं अभी एक रात गुर्बत इख्तियार नहीं किया हूँ, इसके अलावा मैं मज़ीद 40 रात और अपनी बीवी के करीब नहीं जाऊँगा,
अपनी बीवी से मैं और 40 रात नहीं मिलूंगा, उसके बाद जाकर मैं अपनी बीवी से मिलूंगा और उसको कुर्बत इख्तियार करूंगा। काजी नूह ने पूछा, आखिर क्या बात है कि 40 रात के बाद तुम अपनी बीवी से मिलोगे, उससे पहले नहीं मिलोगे? मुबारक ने कहा कि आप काजी हैं, मुल्क के बादशाह ने आपको काजी मुकर्रर किया है, चीफ जस्टिस बनाया है आपको, और बादशाह जो माल वसूल करता है उसमें हलाल और हराम की तमीज़ नहीं होती, वो किसी का हक दबाकर भी माल वसूल करता है, वो जुल्मन और जबरन भी टैक्स वसूल करता है, उनके पास हर तरह के माल आते हैं, हलाल माल भी आते हैं, हराम माल भी आते हैं, मुश्तबे माल भी आते हैं, और उनसे आपकी आपको जो है तनख्वाह दी जाती है उसी पैसे से। गोया आपकी जो परवरिश हो रही है और आपकी बच्ची की जो परवरिश हो रही है वो एक मुश्तबे माल से परवरिश हो रही है, और मैं अपनी ज़िंदगी सिर्फ और सिर्फ हलाल कमाई से गुजार रहा हूँ, मेरे पास जो है हराम कमाई का ज़र्रा बराबर भी, रत्ती बराबर भी कोई शुबा नहीं है मेरी कमाई में, सिर्फ और सिर्फ हलाल कमाई है मेरी। और जब कोई लुकमा पेट के अंदर जाता है तो उसका असर जो है 40 दिन तक रहता है, और ये बच्ची जो आपके यहाँ परवरिश पा रही थी, आपका लुकमा खाकर यहाँ मेरे पास आई है, मेरे घर में आई है, अभी हराम लुकमे का, मुश्तबह लुकमे का इसके पास, इसके अंदर असर है, जब 40 दिन हो जाएगा तो वो मुश्तबह लुकमे का असर ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद जाकर मैं इसे अपनी कुर्बत इख्तियार करूँगा, ताकि उस कुर्बत के नतीजे में अगर बच्चा वतन में पेट में हमल करार पाएगा तो हराम और मुश्तबे माल का असर उस पर नहीं होगा। और मुबारक ने कहा कि जिनकी औलाद हराम माल से परवरिश पाती है वो माँ बाप की फरमाबरदार नहीं हो सकती, और वो अल्लाह का भी फरमाबरदार नहीं हो सकता, माँ बाप का भी फरमाबरदार नहीं हो सकता जो औलाद हराम माल से परवरिश पाती है। काजी नूह ने खुशी का इजहार करवाया और अल्लाह के दरबार में अर्ज किया कि अल्लाह हम जिस तरह का लड़का, जिस तरह का दामाद हम ढूंढ रहे थे, तू तो हमारी सोच से भी ऊपर हमारा हमको दामाद अता फरमाया, इतना बड़ा मुत्तकी और परहेजगार दामाद अता फरमाया। मेरे मोहतरम, काजी नूह ने अपनी बच्ची का निकाह मुबारक से किया, ये मुबारक ने 40 रात के बाद 41वीं रात में अपनी बीवी से कुर्बत इख्तियार की, उनसे जो है कुर्बत इख्तियार की, और अल्लाह के करम देखिए कि उसी रात जो है नुतफे से उनकी पेट में हमल करार पाया, और उस हमल से जो बच्चा पैदा हुआ वो अब्दुल्लाह उसका नाम रखा गया, जिनको दुनिया आज जो है अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक के नाम से जानती है। हज़रत इमाम आज़म जो है हम सब के जो इमाम हैं, उनसे किसी ने कहा कि अल्लाह के यहाँ अगर अल्लाह आपसे ये पूछेगा कि तुम दुनिया से क्या लाए हो तो आप क्या जवाब देंगे, हज़रत इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर अल्लाह ताला कयामत के दिन मुझसे ये कहेगा कि ऐ इमाम आज़म तुम दुनिया से क्या लाए हो तो मैं अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक को पेश कर दूंगा। मेरे मोहतरम, ये वही अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक है जिनको इमाम आज़म ने अपनी निजात का जरिया समझा और अपनी निजात का जरिया उसको बनाया। मेरे मोहतरम, कितनी आसानी के साथ, कितनी सादगी के साथ काजी नूह ने अपनी बच्ची का निकाह जो है अब्दुल्लाह मुबारक से कर दिया। मेरे मोहतरम, बस खुलासा ये है, अर्ज ये करना है कि हम जो है धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता और दिन ब दिन जो है अपनी शादियों में तरह तरह के रसूमात को, बिदात को दाखिल करते चले जा रहे हैं और सुन्नत को पीछे छोड़ते चले जा रहे हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हम अपनी शादी को शरीयत के मुताबिक, सुन्नत के मुताबिक करने वाले बने। अगर आप चाहते हैं कि हमारे बच्चे का या हमारी बच्ची की जो है इज़दवाजी ज़िंदगी है वो बिल्कुल पुरसुकून गुजरे, बिल्कुल अच्छी जिंदगी गुजरे और रिश्ते के खत्म होने की, तलाक की नौबत ना आए, तो आप अपने बच्चे और बच्चियों की शादी में शरीयत को अपनाइए, सुन्नत को अपनाइए, उसके मुताबिक अगर आप अपने बच्चे या बच्ची की शादी करते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह की जात से उम्मीद है कि उस रिश्ते में पायदारी होगी, मजबूती होगी, और वो रिश्ता जो है खत्म होने की नौबत तक, और वो रिश्ता जो है तलाक की नौबत तक नहीं पहुंचेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो बातें
कही गई है, हम सबको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।